अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, आप सब लोग खुश होंगे। तो हम अपना एक्सीवेटर इधर लेके आए हैं। इसमें मसला तो ये हमने ठीक किया और हम इस पर अभी अपना व्लॉग बनाते हैं, तो आप लोग हमारे साथ कनेक्टेड रहिएगा। ये हम इसको लेके चलते हैं, तुम वीडियो इस पर फोकस करो, इधर आओ। ये इसको हम इधर इस उतराई पर अब ट्राई करते हैं, तो आप लोग देखें भाई। तो ये हमने इधर इस बटन से स्टार्ट कर दिया, तो दोस्तों आप देखें ये जाएगा या नहीं। रास्ता बहुत खतरनाक है, लेकिन हम उसके साथ थोड़ा यार मेरे ख्याल में मैंने इसको चार्ज नहीं किया यार, चार्ज पर तो लगा था। स्टॉप को वीडियो। दोस्तों ये ऊपर वाला हिस्सा जो है ये उठाता है, तो ये फिर गिर भी सकता है, तो इसलिए हम इसको कोशिश करते हैं कि वो हम नीचे करें। तो आप लोग देखिए भाई, वही जगह थोड़ा ख़तरनाक है, तो हम इसलिए इसको थोड़ा इधर रखते हैं। दूसरी बात यह है कि ये हमने इसका दूसरी साइड पर हम फॉरवर्ड मतलब बोलते हैं, तो हम ये रिवर्स जाता है, इसको हम घुमाते हैं पहले। तो बोल के जो थोड़ा बचा होगा सही से जाओ, सब्र करे भाई, 1 मिनट सब्र करे, इसमें एडिटिंग वगैरह नहीं होगा, ये सारी ओरिजिनल होगा इंशाल्लाह। अब देखें भाई, अब हम फॉरवर्ड बटन को प्रेस करते हैं तो ये आगे जाते हैं। देखें भाई, उसको हम थोड़ा नीचे करते हैं ताकि वो जाए। बाचा होता है राशन स्टॉप का बस राशन देखिए, हम फॉरवर्ड जब हम फॉरवर्ड प्रेस करते हैं तो ये आगे जाते हैं, जब हम ये प्रेस करते हैं बैकवर्ड तो वापस आते हैं। और ये उसकी इंस्टॉल है और ये डिगिंग है, ये सब हम आप लोगों को वहाँ देगा। तो ये सिर्फ इधर हम सिर्फ आप लोगों को ये आगे इस उतराई पर लेके चलते हैं भाई। ये देखो हमारे एक्सीवेटर ऊपर पहुँच गया और देखे भाई, देखे आप आओ राजा, देखे अब हम भाई इसको वापस भी इस उतराई पर लेके आते हैं। आप तो आप लोग देखें, अब ये हम इसको और कर देते हैं। हाँ दोस्तों, आप इसको अब इसको वापस लेके आते हैं, तो आप लोग क्या कनेक्टेड। दोस्तों मैं इससे ये कैमरा, इससे मैं ये अपना ये मोबाइल लेता हूँ, क्योंकि इसका जो पकड़ने का तरीका है वो ठीक नहीं है। पता नहीं ये बूढ़ा है, क्या मसला है, इसका हाथ है वो कांप रहे हैं। देखो भाई, अब वीडियो कैसी है। वो ये तो बड़ा नुकसान हो गया है। वो सिर्फ का संग नए बकरी बाचा देखिए, दलते किधर चलाना, इधर भाई। देखे अब इसको थोड़ा अब चलो भाई, इस जगह फिर खतरनाक है, अल्लाह खैर करे। ये इसका भाई बहुत उतराई है। देखो भाई, इस बंदे को मैं बोल रहा हूँ कि इस तरह वीडियो बनाओ, उस पर वीडियो व्यूज ज़्यादा आएगा। दूर से ज़्यादा खड़ा होते हैं। दोस्तों अब देखो, इसको मैं दोबारा ट्राई करता हूँ, क्योंकि वीडियो पिछले इतना ठीक नहीं था, इस बंदे ने किया।
बैठा पर सर वाला ग्लास के रहा दोस्तों। इस बंदे को मैं बोलता कि तुम उसको थोड़ा कंट्रोल करो, ऐसा लग जोर का, क्योंकि यह फिर गिरता है। तो अब देखिए भाई इसमें क्या ख़त्म होने वाला है, क्योंकि पता नहीं इसको मैंने क्या पर लगाया था, लेकिन अब ये मनसूखी करता है। इधर उधर उधर बैठा हुआ तरफ तक लगता है। दोस्तों ये बंदा बादशाह नहीं है, लेकिन इसका नाम बादशाह है। बस दोस्तों अब हम जाते हैं वहाँ पर, इसको लेके जाते हैं और आप लोग से कनेक्टेड। दोस्तों अब देखिए, हाँ भाई तमाशा देखिए, थोड़ा काम करता हूँ फिर। दोस्तों ये इससे खाली नहीं हो सकता। दोस्तों पानी में चला गया, अल्लाह खैर करे, खराब ना हो जाए। इस तरफ कर लो, क्या बनेगा चीज़ वैसे। दोस्तों अब कम उसने ठीक किया। ये रंगे करो। दोस्तों ने ये काम किया। अब हम चलते हैं, इंशाल्लाह हम मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। आप लोगों को सपोर्ट करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों हमने इधर अपना व्लॉग ख़त्म किया।
हमने इस पर बहुत काम किया, ये ख़राब हो चुका था, तो अब ये हमने ठीक किया। तो इंशाल्लाह हम आप लोगों के साथ मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।